बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हर्बलिस्ट की मोहम्मद मोइन। आप देख रहे हैं सूफ़ी आबाद दवाखाना यूट्यूब चैनल। नए आने वाले मेहमानों से मैं गुजारिश करता हूं कि वो सूफ़ी आबाद दवाखाना को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक करें ताकि हर नए आने वाली वीडियो आप तक आसानी पहुंच सके। अगर आपको खुशक खांसी रहती है और उसके साथ साथ आपको गले में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, बाज़ ऐसा भी पेशेंट से मसला बन जाता है कि उनको खुशक खांसी के साथ साथ उनका गला बहुत ज़्यादा खुश्क रहेगा और उसके साथ साथ उनकी जो खुराक वाली नाली है उसमें भी बहुत ही ज़्यादा दर्द महसूस होगा। खुशक खांसी के साथ ज़्यादातर पसलियों में भी दर्द महसूस होता है। अगर आपको सर्दी लग जाने की वजह से भी खुशक खांसी है या आपको बहुत ही ज़्यादा पुरानी खुशक खांसी का मसला है, तो आज मैं इसका आपको बिल्कुल ही आसान घरेलू इलाज बताऊंगा जो बिल्कुल आसान तरीका से आप घर में कर सकते हैं। और उसके साथ साथ बच्चों की काली खांसी के बारे में भी आपको हर्बल नुस्खा बताऊंगा जो आप खुद घर में तैयार करेंगे। अगर आपके बच्चों को काली खांसी का मसला ज़्यादा पुराना होता जा रहा है तो आप उनका इलाज ज़रूर कराएं, क्योंकि यही मर्ज़ आगे बढ़कर उनको बहुत ही ज़्यादा तकलीफ देगी, उनके सांस में भी प्रॉब्लम बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा खुशक खांसी का इलाज। तो आपने क्या करना है, बादाम ले लेने हैं, अच्छे वाले बादाम आपने ले लेने हैं, 4 बादाम लें और उनको रात को आप मिट्टी के बर्तन में भिगो दें। सुबह उठकर आप उनके जो छिलके हैं बादाम के वो उतार लें और उसी मिट्टी के बर्तन में बादाम को अच्छी तरह से घिस कर आप उनको इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ताला 3 से 4 दिन के अंदर अंदर आपकी खुशक खांसी है जो मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएगी। और 10 से 15 दिन में अगर आपकी खांसी बहुत ही ज़्यादा पुरानी है, खुशक खांसी है, तो वो भी ठीक होना शुरू हो जाएगी। और उसके साथ मैंने आपको बताया था कि आज मैं बच्चों की काली खांसी के बारे में भी बहुत ही आसान नुस्खा आज मैं आपको बताऊंगा। आपने क्या करना है, कंधारी नाल के आपने ताज़ा छिलके लेकर उनको कोयलों पर जलाना है जी। कोयलों के ऊपर जलाकर आप उनसे जैसे ही वो जल जाए तो आप कोयलों से हटाकर उनको अच्छी तरह से बारीक पीसकर उसको कपड़ा छान कर अच्छे तरीके से और उसको किसी भी शीशी में महफूज करने से पहले आपने क्या करना है कि उसमें आपने नमक लाहौरी जो होता है ना, अगर आपके पास जितना भी छिलका है आप उसका वज़न कर लें और उसका 20वां हिस्सा जी भी उसका नमक का लाहौरी नमक का 20वां हिस्सा आपने इन्हीं छिलकों के अंदर शामिल करके अच्छी तरह से आपने किसी भी शीशी में महफूज कर लेना है। तो इसका तरीका इस्तेमाल भी और मिकदार में आपको बता देता हूँ। तो आप बच्चों को बिल्कुल थोड़ी सी मिकदार आपने बच्चे को इस्तेमाल करानी है। अगर बच्चे की उम्र 4 से 5 साल है तो आपने उसको 1 चना के बराबर ये मेडिसिन इस्तेमाल करवानी है। अगर आपको मेडिसिन की बिल्कुल भी तरीका इस्तेमाल की समझ ना आए तो आप ऐसा करें, आप अपने किसी करीबी हर्बल स्पेशलिस्ट या किसी भी हकीम क्वालिफाइड हकीम के पास आप ये नुस्खा ले जाएँ और उनसे बच्चों की मिकदार के बारे में पूछ लें। अगर आपके बच्चों को यही मसला बलगम की सूरत में होता है, बलगम बहुत ज़्यादा उनको होती है, वो खारिज नहीं कर सकते, तो आप उनको शहद में मिलाकर चटाएं। काली खांसी के लिए आपने वैसे ही मिकदार देनी है। और जो मसला है बलगम वाली खांसी का बच्चों का, तो आपने बच्चों को शहद में मिलाकर दिन में 4 से 5 मरतबा चटाएं। इंशाल्लाह ताला इसके इस्तेमाल से बच्चों की काली खांसी का मसला भी हल हो जाएगा। और साथ साथ अगर मैंने आपको बताया बलगम वाली खांसी है तो शहद मिलाकर आप इस्तेमाल करवाएं। अल्लाह पाक तमाम बहन भाई और बच्चों को शिफा अता फरमाए, सलामत रहें, आबाद रहें, फी अमान।